तो गाइस क्या आप भी इंस्टाग्राम पर कोई भी यहाँ पर स्टोरी लगाते हो और गाइस उसका ऑडियो यहाँ पर कुछ तरह सुनाई नहीं देता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने काफी सारा स्टोरी लगाया हूँ अपने आईडी पर। तो गाइस यहाँ पर मेरे को आराम से सुनाई दे रहा है, लेकिन आपको वहाँ पर सुनाई नहीं दे रहा है। तो गाइस आप कैसे उस प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हो? यहाँ पर आपका स्टोरी का साउंड बार बार म्यूट हो जा रहा है, यहाँ पर आपको कोई भी यहाँ पर सॉन्ग या तो गाइस ऑडियो सुनाई नहीं दे रहा है। तो गाइस उसको आप कैसे फिक्स आउट कर सकते हो, आज का इसमें बताऊंगा। तो ये वीडियो काफी बढ़िया होने वाला है। तो गाइस चलो मेरा टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस आपको सबसे पहले तो क्या करना होगा, जैसे कि आपको इस इंस्टाग्राम की स्टोरी पर यहाँ पर म्यूट, जैसे कि कोई भी साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, म्यूट हो रहा है, यहाँ पर कोई भी ऑडियो सुनाई नहीं दे रहा है। तो गाइस आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपल सा प्रोसेस है। यहाँ पर आपको जाना है अपना फोन का प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा इंस्टाग्राम। जैसे कि यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम सर्च कर देता हूँ। सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा इंस्टाग्राम। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने इंस्टाग्राम सर्च कर दिया हूँ। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पर मेरा इंस्टाग्राम आ चुका है। तो गाइस यहाँ पर आपका इंस्टाग्राम अपडेट नहीं है, लेकिन यहाँ पर इंस्टाग्राम पर थोड़ा बहुत ग्लिच आता रहता है, इसलिए सबसे पहले अपना इंस्टाग्राम अपडेट नहीं है तो गाइस आप अपडेट कर देना। अपडेट करने के बाद जैसे कि अपना फोन का सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद सेटिंग ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह, और यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है। जाने के बाद मिलेगा ऐप्स का सेटिंग। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, मेरा व्हाट्सएप ऐप लिस्ट कोई भी हो सकता है। जैसे कि यहाँ पर मेरा फोन पर ऐप्स है, मैं इसके ऊपर ही क्लिक कर देता हूँ। और अगर आपको ऐप्स का सेटिंग नहीं मिलता है तो आप ऊपर सर्च कर सकते हो, यहाँ पर जैसे कि कुछ इस तरह ऐप्स आपको सर्च कर देना है। तो गाइस यहाँ पर आपको ऐप्स का सेटिंग मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके फोन पर जितने भी एप्लीकेशन है सारा यहाँ पर शो हो जाएगा, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो। तो गाइस यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा इंस्टाग्राम। देख सकते हो यहाँ पर मेरे को इंस्टाग्राम मिल चुका है। आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम नहीं मिलता है तो आप ऊपर सर्च कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैं अपने इंस्टाग्राम के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो इंस्टाग्राम पे यहाँ पर सारा सेटिंग ओपन हो जाएगा। तो गाइस आपको सिंपल से क्या करना है, आपको यहाँ पर जाना है स्टोरेज। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो इंटरनल स्टोरेज कोई भी हो सकता है। जैसे कि यहाँ पर मेरा स्टोरेज है, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, क्लियर डाटा, क्लियर कैचेस। तो गाइस यहाँ पर आपको क्लियर डाटा नहीं करना है। आप गलती से भी क्लियर डाटा करते हो तो गाइस आपका आईडी लॉगआउट हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर आपको क्लियर कैचेस करना है। जैसे कि यहाँ पर मैं क्लियर कैचेस कर देता हूँ। तो गाइस जैसे कि यहाँ पर मैंने क्लियर कैचेस कर दिया हूँ। करने के बाद अपना फोन के बैकग्राउंड में जितने भी एप्लीकेशन है सारा एप्लीकेशन को क्लोज करना है, जैसे कि हटा देना है। हटाने के बाद आपको क्या करना है, जो भी अपना यहाँ पर फ्लाइट मोड है, जैसे पे आप एयरप्लेन मोड भी बोल सकते हो, तो गाइस उसको एक बार ऑन करना है। ऑन करने के बाद फिर से गाइस आपने यहाँ पर फ्लाइट मोड को ऑफ करना है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और गाइस यहाँ पर आपको ध्यान रहे अपना इंटरनेट कनेक्शन ठीक से यहाँ पर कनेक्ट होना चाहिए। और गाइस कुछ इतना करने के बाद जो भी आपका साइड का बटन है, फोन ऑन ऑफ करने का जो भी बटन होता है, तो गाइस उसको क्लिक करके रखना है थोड़ा देर। तो गाइस यहाँ पर आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका फोन स्विच ऑफ होगा, उसके बाद ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। उसके बाद आप अपना इंस्टाग्राम पर जाके कोई भी स्टोरी पर यहाँ पर आप सॉन्ग लगाते हो या तो गाइस आपका जो भी प्रॉब्लम आ रहा था तो गाइस वो फिक्स आउट हो जाएगा।